डॉक्टर साहिब मैं मर गया हूं शायद जिंदा लाश हूं नींद तो जैसे मुझसे तलाक ले चुकी है वाह वाह नाजिर क्या शायरी की है तुमने लगता है नींद का जनाजा तुमने खुद पड़ा है बैठो और बुतों के माजरा किया है डॉक्टर साहब पिछले डेढ़ महीने से नींद गायब है जैसे मेरा बिस्तर देख कर वो भाग जाती है नाजिर ऐसा लग रहा है जैसे नींद ने दूर रहने का हुक्म ले लिया है लेकिन फिक्र न करो अब हम तुम्हारी नींद वापस बुलाएंगे वो भी वापसी के टिकट के साथ दोस्तों नींद ना आने का आपके जिस्म और सेहत पर इतना गहरा असर पड़ता है कि जितना शायद आप सोच भी नहीं सकते इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि इंसामिया की अहम वजूहत क्या है ये कितने टाइप की होती है मैं वीडियो के आखिर में आपको बताऊंगा कि आप इसको हमेशा के लिए कैसे खत्म कर सकते हैं तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं ये दिलचस्प वीडियो आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल डॉक्टर ए एस हेल्थी हमेशा पहला हिस्सा नींद की अहमियत दोस्तों नींद सिर्फ आराम का नाम नहीं है ये एक कुदरती फैक्ट्री है जहां दिमाग की सफाई होती है याददाश्त महफूज होती है हार्मोन्स मुतवाजन होते हैं दिल शुगर बिल प्रेशर सब रिसीत होते हैं और हां हसन भी निखरता है इसीलिए कहते हैं ब्यूटी स्लीप डॉक्टर साहब और मैं समझता था कि नींद सिर्फ सोस्ती और काहली की बहन है दूसरा हिस्सा नींद ना आने की वजूहत अब आते हैं तुम्हारी नींद के कातिलों की तरफ यानी वो वजूहत जो नींद को भगा देती है दोस्तों दुनिया की 10 से 20 फीसद आबादी इंसामिया यानी नींद आने की बीमारी से किसी न किसी दर्जे में मुतासर है अगर हम बाल अफराद की बात करें तो 30 से 40 फीसद अफराध इससे मुतासर नजर आते हैं अगर आप इंसामिया के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले इसकी टाइप्स को समझना होगा इसके बाद आप इसके असबाब को आसानी से जान सकते हैं इसके बाद आप इन असबाब को दूर करके इसका मुस्तकिल इलाज कर सकते हैं इंसामिया की टाइप्स नंबर एक आनसेट स्लीप इंसामिया इसमें जब आप सोने के लिए लेते हैं तो आपको बहुत देर तक नींद नहीं आती नंबर दो मेंटेनेंस इंसामिया इस किस्म में आपको नींद तो आती है लेकिन रात में बार बार आपकी अपाख खुलती है जिससे आपको बेहतर नींद नहीं आती और आप जब सुबह उठते हैं तो आपको थकान महसूस होती है और लगता है की अब ही नहीं नंबर तीन अर्ली मॉर्निंग अवेकनिंग इंसामिया इस टाइप में आपको नींद तो आती है लेकिन सुबह बहुत जल्दी आपकी आँख आप खिल जाती है इसकी वजह से आप दिन भर थका थका सा महसूस करते हैं इससे आपकी जिस्मानी और दिमागी सेहत बहुत मुतासर होती है दोस्तों इंसामिया की ये तीनों टाइप्स किसी भी शख्स में देखी जा सकती है लेकिन उन सब में आंसेट स्लीप इंसामिया सबसे ज्यादा है इसकी सबसे अहम वजह है जिसम की सर्केडियन साइकिल का बिगड़ जाना सर्केडियन साइकिल एक घड़ी की तरह होती है ये कुदरती तौर से हमारे जिस्म में फिट होती है जो हमें बताती है कि हमें कब सोना चाहिए और हमें कब जागना है आपने कभी गौर किया होगा कि जब आप एक खास वक्त पर सोने और एक खास वक्त पर जागने का रूटीन बना लेते हैं तो इस वक्त आपको खुद बखुद नींद आने लगती है और इस मखसूस वक्त पर आपकी की आँख खिल जाती है ऐसा आपकी सर्केडियन साइकिल की वजह से ही होता है इस सर्केडियन साइकिल का बिगड़ना ही इंसामिया की सबसे बड़ी वजह है अब सवाल ये पैदा होता है कि ये सर्केडियन साइकिल बिगड़ती क्यों है इसकी सबसे पहली और अहम वजह है शिफ्ट में काम करना यानी कभी दिन में काम करना और कभी रात में काम करना इसके अलावा ऐसी माए जिनके छोटे बच्चे होते हैं और उन्हें रात में बार बार उठना पड़ता है तो इनमें भी ये साइकिल बिगड़ जाती है और उन्हें भी नींद के मसाइल पेश आते हैं दोस्तों सर्केडियन साइकिल के बिगड़ने की दूसरी अहम वजह है स्ट्रेस और जहनी दबाव दिन भर की टेंशन बिल जमा कराना बीवी की शिकायतें बास की डांट उन सब वजुहात से भी सर्केडियन साइकिल बिगड़ जाती है और आपको नींद नहीं आती दोस्तों सर्केडियन साइकिल के बिगड़ने की तीसरी वजह है स्क्रीन टाइम सोने से पहले मोबाइल लैपटॉप टीवी और नीली रोशनी की वजह से भी हमारी सर्केडियन साइकिल बिगड़ जाती है नीली रोशनी दिमाग को कहती है जाग जा बेटा रात अभी बाकी है नींद न आने की चौथी वजह है कैफीन का इस्तेमाल शाम के बाद चाय काफी कोला ये दिमाग के अलार्म को आन रखती है खासतौर पर अगर तुम चाय का प्याला नहीं बिल्कुल टैंकी पी जाते हो दोस्तों इन सामने की पांचवी वजह है बेतरतीब रोटीन कभी दस बजे सोना, कभी दो बजे सोना दिमाग भी कंफ्यूज हो जाता है कि अभी सोई आ नाइट पार्टी मनाए इसके अलावा दिमागी बीमारियां जैसे डिप्रेशन और एंगजाइटी उनसे भी नींद बहुत मुतासर होती है जिस्मानी सरगर्मी की कमी जैसे दिन भर लेटे रहने आ बैठे रहने आ सिर्फ उंगलियां चलाने से जिस्म को थकन ही नहीं होती तो इस भी नींद नहीं आती दोस्तों कुछ लोगों को मेडिकल मसाल यानी बीमारियां होती हैं जैसे कभी नाक बंद कभी खराटे कभी पठों का दर्द ये सब नींद की राह में रुकावट बन सकते हैं तीसरा हिस्सा नींद न आने के नुकसान अब कुछ ड्राउने सच भी सुन लो दिमागी धुंध ब्रेन फाक हर वक्त कन्फ्यूजन मॉड ऑफ हर वक्त चिड़चिड़ापिन कमजोरी और थकन जैसे जान निकल गई हो वजन का बढ़ना आ घटना नींद जिसमें हार्मोन्स के लेवल को बिगाड़ देती है याददाश्त का कमजोर हो जाना दिल शुगर और बीपी के मसाइल ये सब नींद की खराबी की वजह से पैदा हो सकते हैं अब समझ आया डॉक्टर साहब नींद न आना सिर्फ बिस्तर का मसला नहीं जिंदगी का मसला है दोस्तों आन सेट स्लीप इंसामिया आजकल एक बहुत आम बीमारी है अगर आपको दो चार दिनों के लिए ये शिकायत हो तो परेशान होने की कोई जरूरत नहीं ये खुद ही ठीक हो जाती है लेकिन अगर आपको ज्यादा दिनों तक नींद के मसाइल है आपको ये शिकायत तीन महीनों से ज्यादा रहती है या आपको सोने में तीस मिनट से ज्यादा वक्त लगता है और आपको हफ्ते में कम अज कम तीन मरतबा इस तरह की तकलीफ पेश आती है तो ऐसे सूरत में आपको क्रानिक आंसेट स्लीप है। अब आपको इसकी जानब तवज्जो देने की सख्त जरूरत है और अगर आपने इसको नजरअंदाज किया तो अब ज्यादीतस बिल्ड प्रेशर और मोटापे जैसी खतरनाक बीमारियों को दावत दे रहे हैं चौथा हिस्सा तफसीली और घरेलू इलाज दोस्तों इंसामिया एक ऐसी बीमारी है जिसको लोग अक्सर नजरअंदाज कर देते हैं और बजाय इसका इलाज करने के इसके साथ एडजस्ट करना सीख लेते हैं ऐसे लोग नींद भगाने के लिए काफी चाय और सिगरेट नोशी शुरू कर देते हैं याद रखिए उन चीजों से आपको वक्ती तौर पर आराम मिल सकता है लेकिन अगर आप ज्यादा दिनों तक इंसामिया का इलाज नहीं करेंगे और उन चीजों का इस्तेमाल जारी रखेंगे तो इससे आपकी सेहत पर बहुत खराब असर पड़ेगा इसलिए जरूरी है कि आप उसका मुस्तकिल इलाज तलाश करें दोस्तों आज मैं आपको कुछ टिप्स बताता हूं जिनसे आप इंसामिया से मुस्तकिल तौर पर निजात हासिल कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं नींद की गोलियों के बारे में आप इंसामिया की हर टाइप के लिए एक ही दवा इस्तेमाल नहीं कर सकते अक्सर लोग यही गलती करते हैं इससे उन्हें वक्ती तौर पर आराम मिल जाता है लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता इसके आदि हो जाते हैं और उसके बगैर उन्हें नींद नहीं आती इसलिए बहुत जरूरी है कि आप इंसामिया की टाइप को समझें और उसके मुताबिक दवा का इंतखाब करें और अपने डॉक्टर से रजू करें दोस्तों जितनी भी जदीद दवाएं हैं अक्सर दवाओं के इस्तेमाल से आप उसके आदि हो जाते हैं इसलिए हमें जड़ी बूटियों और घरेलू इलाज का सहारा लेना पड़ता है उन कुदरती दवाओं के इस्तेमाल से भी आपको नींद आती है और आप उसके आदि भी नहीं बनते दोस्तों दवाओं के साथ आपको अपने लाइफ स्टाइल में भी कुछ तब्दीलियां लाना बहुत जरूरी है ताकि नींद के मसाइल से आपको मुस्तकिल तौर पर नजात मिल सके अब इलाज सुनते हैं और वो भी जबरदस्त घरेलू इलाज नंबर एक दूध और शहद नीम गर्म दूध में आधा चम्मच शहद मिलाकर पी लो और बिस्तर में जाओ नींद ऐसे आएगी जैसे सुकून की गोद नंबर दो सूरा मुख और दीगर असकार सोने से पहले कुरान की तिलावत खास तौर पर सूरा मुख आयतल कुर्सी और तीनों कुल ये रू को सुकून देते हैं और दिल को राहत नंबर तीन मोबाइल की छठी रात नौ बजे के बाद मोबाइल को शब बख़ैर कहे दो वरना दिमाग कहेगा नेटफ्लिक्स खत्म करो फिर सोते हैं नंबर चार नींद तारीख और खामोश कमरा कमरा ठंडा होगा रोशनी कम और आवाज बंद तब जाकर दिमाग कहेगा चिल्लू भाई सोते हैं नंबर पांच बेड सिर्फ सोने के लिए है बेड पर ना खाना के ओ, ना टीवी देखो ना कोई दूसरा काम करो इससे दिमाग को पता चलेगा ये जगह नींद की है बहस की नहीं नंबर छह सोने का वक्त मुक्र करो रोजाना एक वक्त पर सोना और जागना इससे दिमाग की घड़ी खुद खुद एडजस्ट हो जाती है नंबर सात कैफीन की कटाई शाम छह बजे के बाद चाय काफी सब बंद और अगर नानी अम्मा की चाय जरूरी है तो डी कैफी ले लो नंबर आठ लाइट वॉक आ हल्की वर्जिश खाने के बाद पंद्रह मिनट की वॉक करें जिसम थकेगा तो नींद आएगी नंबर नौ गर्म पानी से पांव धोना सोने से पहले सिर्फ पांव धोना दिमाग को नींद का सिग्नल देता है और अगर नानी की तरह तब में रख लो तो क्या ही अच्छी बात है नंबर दस डीप ब्रीदिंग गहरी सांस लेना चार सेकंड सांस लेना सात सेकंड सांस रोकना आठ सेकंड सांस बाहर निकालना इसको दोहराते रहे नींद आ जाएगी डॉक्टर साहब अब तो ऐसा लग रहा है मैं खुद नींद को दावतनामा दे रहा हूं बस बेटा आज रात से नींद रानी तुम्हारे ख्वाबों में आएगी बगैर बुलाए विवर्स नींद जिस्म की जरूरत है ये नियमत है मोबाइल टेंशन बेतरतीबी उन सब से नजात पाकर इसे वापस बुलाओ वरना वक्त से पहले चश्मा चिड़चिड़ा पिन और बेचीनी तुम्हारे साथ ही बन जाएंगे। डॉक्टर साहब आज रात में बिस्तर पर जाऊंगा और नींद को गिले लगा कर कहूंगा वेलकाम बैक दोस्तों अगर आपको भी नींद नहीं आती तो इन आसान तरीकों को आजमाए वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कॉमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ करें ताकि वो भी इससे कुछ न कुछ फायदा हासिल कर सके हमारे चैनल्स डॉक्टर ए एस एन हेल्थी हमेशा और ए एस एन नॉन स्टॉप नॉलेज को सब्सक्राइब करना ना भूलें सोते वक्त मुस्कुराना ना भूली इससे खाब खूबसूरत होंगे फिर मिलते हैं एक और वीडियो में इसी तरह की मुफीद और मुस्तनद मालूम के साथ तब तक के लिए अल्लाह हाफिज